एल्बाट्रॉस दुनिया में सबसे बड़े परों वाला परिंदा है, जिसके परों का साइज 11 फीट होता है और इसका वजन 18 पाउंड होता है। इनकी खुराक मछली और स्क्विड होते हैं। ये अपने घोंसले मिट्टी या फिर घास से तैयार करते हैं। 2 साल बाद इनका ब्रीडिंग सीजन होता है और ये सिर्फ एक ही अंडा देते हैं। दुनिया भर में इनकी तकरीबन 26,000 पॉपुलेशन रह गई है। एल्बाट्रॉस अपनी 80% जिंदगी समुद्र में ही गुजारते हैं। सिर्फ ब्रीडिंग सीजन में ही ये जमीन पर आते हैं और इसी वजह से ये जमीन पर बहुत कम नजर आते हैं। यहाँ तक कि ये अपने घोंसले बनाने के लिए भी दूर दराज के जजीरों का इंतखाब करते हैं। ये समुद्र का ही पानी पीते हैं। एल्बाट्रॉस 60 साल तक जिंदा रह सकते हैं। आपको ये बड़े परों वाला परिंदा कैसा लगा, कमेंट सेक्शन में जरूर बताना।